तो आज गई हमारे यहाँ पर गई बहुत ज़्यादा बारिश चल रहा है, ठीक है। तो मैंने आज इनको गई यहाँ पर दिख रही थी, यहाँ पर मटकी हमने लगा दिए, 2 मटके भी लगाए गई। अब मेरे पास मटकी स्टॉक नहीं है ना, इसलिए मटकी जब खरीद के लाऊंगा तब लगा दूंगा। अभी तो यहाँ पर बारिश चल रहा है, कहीं जा नहीं सकता। और यहाँ पर एक मटकी लगा दिया मैंने, और अभी यहाँ पर जावा फिंच घूम रहे हैं। और एक बड़ा वाला मटकी आपको तो पता ही है, फर्स्ट हम जब अबाजी जो दो एक पैर रखते थे वो ये ग्रीन वाला मटकी लगाते थे। ग्रीन वाला मटकी लब्बाड़ के लिए लगाया मैंने, ठीक है। और उनमें से कैसी ख़राब अंडे निकले हैं, ठीक है। ख़राब अंडे को हम इस मुर्गी को खिला देंगे। तो आपको ये अभी केज आपको कैसा लग रहा है इस कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड गाइस।